छोटे से गांव की बेटी जिसके पास न सिफारिश थी न चमक दमक, बस थी साधना, संस्कार और संघर्ष। नाम मैथिली ठाकुर। पिता ने गुरु बनकर साथ दिया और बेटी ने रियाज को ही अपना हथियार बना लिया। लोकगीत हो, शास्त्रीय संगीत हो, भजन हो या बॉलीवुड, हर सुर में आत्मा डाल देती है मैथिली। सोशल मीडिया से शुरू हुआ सफर देश की सीमाएं पार कर गया। विदेशों में भी भारत की संस्कृति की पहचान बनी। लेकिन कहानी यहीं नहीं रुकी। जनता के दिलों में बसने वाली ये आवाज अब जनता की आवाज भी बनी। अलीनगर से विधायक बनकर मैथिली ठाकुर ने साबित कर दिया, अगर नीयत साफ हो तो मंच कोई भी हो, सेवा की जा सकती है। मैथिली ठाकुर सिर्फ एक सिंगर नहीं, वो संघर्ष, संस्कार और स्वाभिमान